अगर आप किसी ज़रूरतमंद की हेल्प निस्वार्थ मन से कर रहे हैं और भले ही आपको तभी कुछ ना मिल रहा हो, लेकिन दोस्त तो यकीन मानिए, भले ही आपको तभी कुछ ना मिल रहा हो, लेकिन कभी न कभी किसी न किसी रूप में जब आपको ज़रूरत होगा, तब आपको किसी न किसी इंसान से हेल्प ज़रूर मिलेगा। भले ही वो सामने वाला आपको ना जानता हो, आप कभी उनसे मिले ना हो। दोस्तों, आपने ये तो ज़रूर सुना होगा कि कर्म करो फल ज़रूर मिलेगा। क्या आपने किसी की हेल्प की है? कमेंट में ज़रूर बताएं और हमेशा दूसरों की हेल्प करते रहें।